अस्सलामुअलैकुम जी, की हाल चाल है? ठीक हो? उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। अच्छा जी, तो चलो शुरू करते हैं आज का अपना मिनी व्लॉग। अच्छा, मुझे ना आज वीडियो स्क्रॉल कर रहा था टिकटॉक पे, तो मुझे ना दो तीन चीज़ें काफ़ी स्ट्रेंज लगी, तो मैंने सोचा आप लोगों से डिस्कस कर लें। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो ये है कि उमर भट्ट और रजब भट्ट की कंट्रोवर्सी काफ़ी चल रही है। वो एक दूसरे को मारने मराने की बातें कर रहे हैं। तो गाइज़ ये बहुत गलत बात है, ये ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये टिकटॉक है, ये कौन सा एक तो फ़न प्लेटफॉर्म है। इधर अपने इंटरटेनमेंट करें, फ़न करें, तो चिल माहौल वाला ये प्लेटफॉर्म है। आप इधर पर लड़ाई झगड़े कर रहे हैं, ये अच्छी बात नहीं है आप लोग हम सब के लिए, ठीक है? तो इस चीज़ से अवॉइड करें। दूसरी बात ये है कि मेरे पेपर चल रहे थे, इस वजह से मैं आजकल ज़्यादा मसरूफ़ था, तो मैं व्लॉग नहीं कर पाया। तो आहिस्ता आहिस्ता हम अपना व्लॉग शुरू करेंगे और साथ में आपको एंटरटेन भी करेंगे। तो जुड़े रहिए हमारे साथ, तो इंशाल्लाह काफ़ी आपको एंटरटेन करेंगे और आपको फुल शशके वाला माहौल प्रोवाइड करेंगे, ठीक है? ओके करें, डन करें, बुआ बंद करें, ओके हो गया। अस्सलामुअलैकुम जी, की हाल चाल है? ठीक हो? उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। अच्छा जी, तो चलो शुरू करते हैं आज का अपना मिनी व्लॉग। अच्छा, मुझे ना आज वीडियो स्क्रॉल कर रहा था टिकटॉक पे, तो मुझे ना दो तीन चीज़ें काफ़ी स्ट्रेंज लगी, तो मैंने सोचा आप लोगों से डिस्कस कर लें। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो ये है कि उमर भट्ट और रजब भट्ट की कंट्रोवर्सी काफ़ी चल रही है। वो एक दूसरे को मारने मराने की बातें कर रहे हैं। तो गाइज़ ये बहुत गलत बात है, ये ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये टिकटॉक है, ये कौन सा एक तो फ़न प्लेटफॉर्म है। इधर अपने इंटरटेनमेंट करें, फ़न करें, तो चिल माहौल वाला ये प्लेटफॉर्म है। आप इधर पर लड़ाई झगड़े कर रहे हैं, ये अच्छी बात नहीं है आप लोग हम सब के लिए, ठीक है? तो इस चीज़ से अवॉइड करें। दूसरी बात ये है कि मेरे पेपर चल रहे थे, इस वजह से मैं आजकल ज़्यादा मसरूफ़ था, तो मैं व्लॉग नहीं कर पाया। तो आहिस्ता आहिस्ता हम अपना व्लॉग शुरू करेंगे और साथ में आपको एंटरटेन भी करेंगे। तो जुड़े रहिए हमारे साथ, तो इंशाल्लाह काफ़ी आपको एंटरटेन करेंगे और आपको फुल शशके वाला माहौल प्रोवाइड करेंगे, ठीक है? ओके करें, डन करें, बुआ बंद करें, ओके हो गया।